नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। मैं आपका दोस्त फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक स्वास्थ्यवर्धक जानकारी को लेकर। आज हम एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करेंगे दोस्तों, जिसको 3 बार लेने से कमर दर्द ठीक हो जाता है, 3 ग्राम लेने से मधुमेह की रोग ठीक हो जाता है, और लगाने से सिर दर्द, चूसने से खांसी और उसको पीने से बवासीर, और 1 दिन में ही दस्त को ठीक कर देता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे चमत्कारी पौधे के उस महत्वपूर्ण भाग के बारे में बताएंगे जिसके बारे में आपने शायद ही कहीं पढ़ा या सुना होगा। उस पौधे का नाम है बबूल, जिसका प्रत्येक अंग दवा है। इस पौधे का एक महत्वपूर्ण भाग है जिसे गोंद कहते हैं, जिसके फायदे आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा देना, ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, अगर कमर में दर्द रहता है तो बबूल की छाल, बबूल की फली और बबूल की गोंद, इनको बराबर मात्रा में लेकर पीस लें। फिर 1 चम्मच की मात्रा में दिन में 3 बार सेवन करने से ही कमर दर्द में आराम मिल जाता है। अगर सिर दर्द है तो पानी में बबूल का गोंद घिसकर सिर पर लगाने से सिर का दर्द दूर हो जाता है। अगर आप मधुमेह से पीड़ित हैं तो 3 ग्राम बबूल के गोंद का चूर्ण पानी के साथ या गाय के दूध के साथ दिन में 3 बार रोजाना सेवन करने से ही मधुमेह के रोग में लाभ पहुंचता है। अगर आपको खांसी आ रही है तो बबूल का गोंद मुंह में रखकर चूसने से ही खांसी ठीक हो जाती है। अगर शरीर का कोई अंग जल गया हो तो बबूल की गोंद को पानी में घोलकर शरीर के जले हुए भाग पर लगाने से ही जलन दूर हो जाती है। अगर आपको दस्त की प्रॉब्लम है तो बबूल की गोंद को 3 ग्राम से लेकर 6 ग्राम की मात्रा में दिन में सुबह और शाम इसको पीने से एक ही दिन में दस्त की प्रॉब्लम में लाभ मिलता है। अगर पेट और आंतों में घाव हो गया हो तो बबूल की गोंद पानी में घोलकर पीने से ही आमाशय और आंतों के घाव तथा पीड़ा मिट जाती है। दोस्तों, ये शक्तिवर्धक है, कमजोरी को दूर करती है। बबूल के गोंद को घी के साथ तलकर उसमें दुगनी चीनी मिला लेते हैं। इसे रोजाना 20 ग्राम की मात्रा लेने से शक्ति में वृद्धि होती है। और अगर आप बवासीर से पीड़ित हैं तो बबूल का गोंद, कहरवा, समई और गेरू, इनको 10-10 ग्राम लेकर पीसकर चूर्ण बना लें। इसके 1 से 2 ग्राम चूर्ण को गाय के दूध की छाछ के साथ मिलाकर 2 से 3 सप्ताह तक पिएं। यह बादी बवासीर और खूनी बवासीर दोनों रोगों में लाभकारी है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी बबूल की गोंद और उसकी फलियों के बारे में। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ भी इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।